दोस्तों गेयर चेंजर है इसका ये, और ये सिलेक्टर हम इसमें फिट करेंगे। पिन है इसकी ये, इसमें लगा देंगे इसको। लग गई इसमें पिन, ये लगाएंगे इसमें लॉक लगा दिया। इसकी दूसरी पिन लगा दी है। अब हम लगाएंगे इसमें लॉक ये वाला चेंजर का सिलेक्टर का। ये लग गया। इसमें लगाएंगे हम गराजों को फिट करेंगे। इसको लगा लिया गराजे को इस तरीके से करके ऐसे। होता ही है, लगा लिया इसमें ये। अब हम लगाएंगे एक इसको वॉशर, चौथा गेयर है टॉप गेयर ये। एक वॉशर इसकी है दूसरी गेयर की, इसको हम लगा देंगे यहाँ पे। ऊपर से इसकी करा रही है ये 6 सुराख वाली, ये ऐसे ले रही है। लगाने से पहले न्यूट्रल पत्ती चेक कर लेनी चाहिए, टूटी है सही है। अब हम इसको लगा देते हैं सिलेक्टर को। एक इसमें लगा दिया, एक इसमें लगा दिया, इस तरीके से करके वाशर लगा हुआ है। अब लगा देंगे इसको और के साबट का। एक गेयर इंस्टॉल कर दिया इसमें ये। एक सापट है जो टेप मारती है, ऐसे चलती है ये। पार्सल भी लगाना जरूरी होता है, लगी रहनी चाहिए ये। साइकिल लगाएंगे वो, साइकिल लगा के हम लगाएंगे इसमें चैम्बर लगाने से पहले इसका एक वायरिंग लगाएंगे। तो वायरिंग है इसमें, दोनों वायरिंग निकल गई थी ये, और लगा रहे हैं इसका दोनों वायरिंग। लगा दिया इसके चैम्बर। और ये बोल्टों को टाइट करके एक क्लच फिट करेंगे इसका।